सबसे पहले यह लड़की अपने फोन के सामने 2 कोक के ऊपर एक छोटी लाठी को रख देती और थोड़ी दूर जाकर ऐसे करती है तो अब देखने में ऐसा लग रहा जैसे यह डंडे पर एक पैर से खड़ी हो। इसके बाद यह लड़का एक तरबूज के पास में थोड़े सिक्के डालकर अपने फोन के सामने रख देता और थोड़ी दूर जाकर अपने हाथ ऐसे करता है तो अब देखने में ऐसा लग रहा जैसे यह तरबूज से पैसे निकाल रहा है। फिर यह लड़की एक लाठी में 2 छोटे-छोटे फल बांध लेती है और अपने फोन के सामने लटकाकर दूर जाने लगी। लेकिन लास्ट में जो बना वो देखने से पहले आप पानी या शराब में से किसे चुनोगे? पानी को चुनने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा और ये काम वही करेगा जो पानी को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। और आखिर में तो ऐसा लग रहा जैसे यह लड़की कांवर लटकाए हो।